नमस्ते दोस्तों, मैं राहुल सर आपका स्वागत करता हूं कंप्यूटर विथ राहुल सर में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाएं, वो भी आसान तरीके से और कम समय में। अगर आपकी टाइपिंग स्लो है या आप बिना कीबोर्ड देखे नहीं टाइप कर पाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली गलती जो लोग करते हैं, कीबोर्ड देखकर टाइपिंग करना। दोस्तों, अगर आपको फास्ट बनाना है तो आपको कीबोर्ड देखना बंद करना होगा। दोस्तों, सबसे पहले हम कीबोर्ड पर अपनी उंगलियों को सही जगह रखें, उसके बाद ही हम टाइपिंग को कर सकते हैं। तो चलिए हम टाइपिंग को स्टार्ट करते हैं और ये बताते हैं कि कैसे हम अपने फिंगर को टाइपिंग पर रखते हैं। दोस्तों, हमने टाइपिंग स्टार्ट कर लिया है। टाइपिंग आपको इस प्रकार से स्टार्ट कर लेनी है। स्टार्ट करने के बाद आपको किस प्रकार से फिंगर्स रखने हैं, हम उस प्रकार से फिंगर को रखते हैं, तभी हमारी टाइपिंग स्पीड बढ़ने वाली है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपके लेफ्ट हैंड पे ASDF और राइट हैंड से JKL कोलिन फिंगर को प्रेस करना पड़ेगा। आप जैसे जैसे आप इन फिंगर को प्रेस करते जाएंगे, उसी प्रकार से आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी। दोस्तों, आपको इसी प्रकार से अपने फिंगर को टाइप करते हुए आगे बढ़ना होता है। अगर आप डेली इसी प्रकार की प्रैक्टिस अगर आप 15 से 20 मिनट डेली अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपकी स्पीड धीरे धीरे आपकी स्पीड ग्रो करने लगेगी। दोस्तों, ASDF JKL कॉलन वाली बटन को हम लोग इसे हम होम रो पोजीशन कहते हैं। अगर दोस्तों आप ऑनलाइन प्रैक्टिस भी करना चाहते हैं तो आप typing.com या 10 फास्टेस्ट फिंगर पर जाके आप कर सकते हैं। यहाँ आप फ्री में प्रैक्टिकल करके सीख सकते हैं। दोस्तों, स्पीड से ज़्यादा ज़रूरी एक्यूरेंसी होती है। पहले सही टाइपिंग करें और फिर स्पीड अपने आप बढ़ने लगेगी। दोस्तों, अगर आप रोज़ प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड ज़रूर बढ़ेगी। अगर वीडियो पसंद आई हो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।